गाइस आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं डी लिंक के वायरलेस नैनो यूएसबी अडेप्टर की, जिसमें यूएसबी 2.0 और 300 Mbps विंडोज 7, 8, 9 सारे में वर्क करता है। यह आप सीसीटीवी कैमरा में भी यूज़ ले सकते हैं। जैसे सीसीटीवी कैमरा को आपको वाईफाई से कनेक्ट करना है तो आप